जय श्री राम, जय श्री राधे राधे। आज मैं खांसी के ऊपर वीडियो बनाने जा रही हूँ। खांसी के कई कारण होते हैं। दमा रोग, वायुनली में विकार, थायराइड ग्रंथि में सूजन, धूल धुएं वातावरण के कारण, और फेफड़ों में रक्त विकार इकट्ठा होना, शरीर में इमलता, और काली खांसी जो छोटे बच्चों में पाई जाती है। काली खांसी जब खांसते खांसते बच्चे का मुंह लाल या नीला हो जाता है और इसमें तापमान भी अधिक रहता है। शुरू में बच्चे का नाक नहीं बहता है। तो ये कुछ कारण है। साथ में इंटरकोस्टल नर्वलेजिया, छाती में पसलियों का दर्द, स्नायु संस्थान में विकार, रक्त की कमी होना, पसलियाँ हमारी दुखने लगती हैं जब हमें कोल्ड और कफ होता है। कफ ज़्यादा होता है तो हमारी पसलियों में दर्द होता है। ये कुछ कारण है खांसी के। अब इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं बताऊंगी। हमने इस पे प्रेशर देना है, इन पांचों उभरे हुए भाग पे प्रेशर देना है। इस पे प्रेशर देना है। इसको ऐसे ही थायराइड ग्रंथि के सूजन के लिए है। अड्रेनल ग्रंथि बताया, गुर्दे के आगे जो पार्ट है इसमें हमने प्रेशर देना, वो भी अंगूठे से देना है। ऐसे अगर हमें दमा के कारण खांसी है तो हमारा पॉइंट्स यहाँ से यहाँ तक इतना है, इस पे हमने प्रेशर देते रहना, क्योंकि ये मैं खुद भी दमा के लिए प्रेशर देती रहती हूँ, क्योंकि आई एम अस्थमा पेशेंट। साथ में पसलियों का दर्द, बैक साइड में यहाँ से यहाँ तक इसमें हमने प्रेशर देना है। ऐसे वही टाइम 5 से 7 मिनट। और यहाँ पे जहाँ ये लाइन और यहाँ से ऐसे इस पोर्शन पे जहाँ ये टच होता है तो यहाँ पे हमने अंगूठे से प्रेशर देना है। ये भी खांसी के लिए है। थैंक यू सो मच। जय श्री राम, जय श्री राधे राधे।